Okay, so yesterday we have discussed what is IoT. I hope everyone understand what is the meaning of IoT. Any doubt, anyone? Who will tell what is no, the meaning ma'am. of IoT? Who can explain IoT? IoT enables us to communicate through internet from anyone around the world. I'm sorry, with IoT anyone. Is? IoT is used to communicate using internet around the world with anyone. No, IoT is not used to communicate. IoT is a smart device. Internet allows you to communicate. Ma'am, smart means, it means automation. IoT means smart or automation. Smart devices which are working automatically. Okay, Neonika? What else you know about IoT? Anyone? What else you all know about IoT? Is board visible to all of you? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So IoT is a branch of engineering which deals with automation of things. Means everything is happening or working automatically without the needs of human being. Like we have smart watches, smart home, or entertainment system, vehicle detection system, traffic light system, all those systems are working automatically without the help of human beings. So all these are under category of IoT. Okay, so now we will continue with the components of IoT. So first component is low power embedded system. Excuse me, ma'am. Yes, beta. Ma'am, intervention means involvement. Yes, involvement. Intervention means involvement. Okay, ma'am. So low power embedded system, low battery consumption, high performance are inverse factors that play a significant role during the design of इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम. ये क्या कह रहा है ये पॉइंट कि आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम यूज करते हो अगर पावर कंजप्शन क्या होगा कम होगा तो उसकी परफॉर्मेंस क्या ऑब्वियसली क्या होगी हाई होगी. जैसे कि अगर आप कोई स्मार्ट वॉच फॉर एग्जांपल आप यूज करते हो ठीक है आपने उसको चार्ज किया एक दिन के लिए अगर वो लेस पावर कंज्यूम करेगा तो आप उस वॉच को एक दिन के लिए या फिर दो दिन के लिए यूज करोगे तो तभी उसका बेनिफिट है. अगर वो वॉच हर दो घंटे में डिस्चार्ज हो रही है आपको फिर चार्ज करनी पड़ रही है देन दैट इज नॉट अ स्मार्ट डिवाइस. तो जब भी आप स्मार्ट डिवाइसेज या आईओटी की बात करते हो वी हैव टू मेक श्योर कि जो भी हम एम्बेडेड सिस्टम जो भी हम कंप्यूटर सिस्टम यूज कर रहे हो दैट शुड कंज्यूम लेस बैटरी देन ओनली इट विल बी बेनिफिशियल फॉर ऑल ऑफ अस. क्लियर फर्स्ट पॉइंट इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू. ओके सो नेक्स्ट वी हैव cloud computing. Data collected through IoT device is massive and this data has to be stored on reliable storage server. There is where cloud computing comes into play. The data is processed and learned, giving more room for us to discover where things like electrical faults, errors are within the system. अब ये पॉइंट क्या कह रहा है क्लाउड कंप्यूटिंग आपका एक तरह से क्या होता है ह्यूज अमाउंट में स्टोर. इस तरह से आप रिप्रेजेंट करते हो क्लाउड कंप्यूटिंग को. Okay, so this is your cloud computing means data we are collecting from different points getting stored here. Means जहाँ से भी आपको data retrieve हो रहा है India में world wide globally data आप क्या करते हो retrieve करते हो then we store this data into this cloud computing. ये एक तरह से क्या है data storage है huge amount में. Okay, so this is actually big data or you can say huge amount of data getting stored into this लोकेशन. ये एक तरह से आपके पास डेटा स्टोरेज का सर्वर है जहाँ पे आप डेटा कलेक्ट कर रहे हो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट से और उसको स्टोर कर रहे हो. ओके तो ये जो डेटा हम स्टोर करते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग में ये आप वर्ल्ड वाइड कहीं भी ऐसा नहीं कि आपको वहाँ पे होना प्रेजेंट जरूरी है इस डेटा को आप ग्लोबली एक्सेस कर सकते हो. तो दिस डेटा विच इज एक्सेस ग्लोबली इज नोन एज क्लाउड कंप्यूटिंग. ये किसी सेंट्रल लोकेशन पे सेव रहता है और आप कहीं भी इंडिया में जाओ या फिर कंट्री में किसी भी कंट्री में चले जाओ आप इस इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हैं. तो आईओटी की बात हम जब भी करते हैं तो जो भी डेटा हम कलेक्ट करते हैं दैट इज स्टोर्ड इनटू क्लाउड कंप्यूटिंग ताकि आप उस डेटा को इंफॉर्मेशन को यूज कर सको. इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू दिस पॉइंट क्लाउड कंप्यूटिंग. ओके सो नेक्स्ट पॉइंट वी हैव अवेलेबिलिटी ऑफ बिग डेटा. अब मैंने आपको बताया कि बिग डेटा क्या है जो भी डेटा हम इसमें स्टोर कर रहे हैं ह्यूज अमाउंट में उसको हम नाम दे देते हैं बिग डेटा. ठीक है अब आपने डेटा स्टोर कर दिया अवेलेबिलिटी मीन्स आप उस डेटा को कभी भी कहीं भी एक्सेस कर सको. ऐसा नहीं कि हमने यहाँ पे इंफॉर्मेशन सेव कर दी और वो आपको जैसे कि सपोज 2 to 3 आपने एक्सेस किया
वो डेटा आपको अवेलेबल है। 4 to 5 जब आपने आप उस इंफॉर्मेशन को शेयर करने के ट्राई करो तो आपको इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है ड्यू टू सम सर्वर और नेटवर्क इशू। तो क्लाउड कंप्यूटिंग या IoT में हमें जब भी इंफॉर्मेशन स्टोर करनी है तो ये मेक श्योर करना है कि आप उस इंफॉर्मेशन को जब भी एक्सेस करने जाओ आपको उस इंफॉर्मेशन का एक्सेस मिले। ऐसा नहीं कि किसी टाइम आपको मिल रहा है किसी टाइम नहीं मिल रहा। तो अवेलेबिलिटी मीन्स आप उस इंफॉर्मेशन को एनी टाइम यूज कर सको। इज इट क्लियर? थर्ड पॉइंट अवेलेबिलिटी ऑफ बिग डेटा। ओके, द लास्ट पॉइंट वी हैव नेटवर्किंग कनेक्शन। इन ऑर्डर टू कम्युनिकेट इंटरनेट कनेक्टिविटी इज अ मस्ट वेयर ईच फिजिकल ऑब्जेक्ट इज रिप्रेजेंटेड बाय एन IP एड्रेस। हाउएवर देयर आर ओनली अ लिमिटेड नंबर ऑफ एड्रेसेस अवेलेबल अकॉर्डिंग टू द IP नेमिंग सिस्टम। ड्यू टू ग्रोइंग नंबर ऑफ डिवाइसेस दिस नेमिंग सिस्टम विल नॉट बी फिजिबल anymore. Therefore, researchers are looking for another alternative naming system to represent physical object. अब next आता है हमारे पास networking connection. ठीक है, अभी तक जो हमने तीन components discuss किए हैं, first हमारा था क्या था? First low power embedded system. Second है cloud computing और third है availability of big data. तो ये जो तीनों पॉइंट्स है ना आपके दिस थ्री, ये हमारे किससे रिलेटेड है? सारे डिवाइसेस से या फिर थिंग्स से, जो हमने पढ़ा ना IoT इंटरनेट ऑफ थिंग्स, दो वर्ड से कंप्राइजेस है इंटरनेट एंड थिंग्स। तो ये जो तीन कंपोनेंट है हमारे किससे रिलेटेड है? थिंग्स से। और जो लास्ट कंपोनेंट है हमारा किससे रिलेटेड है? इंटरनेट से। क्लियर? अभी तक हमने थिंग्स के बारे में तो पढ़ा कि हमें क्या डिवाइस यूज करनी है, स्टोरेज कैसे करनी है, फिर उस डेटा को एक्सेस कैसे करना है। अब मेन चीज है जो आपने डेटा को स्टोर किया एक्सेस किया उस इंफॉर्मेशन को आप उस डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक कैसे सेंड करोगे, तो वो हम किससे कर पाएंगे? विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट ओनली। दैट्स वेयर लास्ट पॉइंट इज नेटवर्किंग कनेक्शन। क्लियर? अब नेटवर्किंग कनेक्शन में हमारे पास नाम आया IP एड्रेस। क्या होता है IP एड्रेस? एनीवन, वी हैव डिस्कस दिस थिंग इन मेनी क्लासेस, सो एनीवन कैन एक्सप्लेन व्हाट इज IP एड्रेस? गर्ल्स फ्रॉम लिली एंड आयरिस। इंटरनेट प्रोटोकॉल। IP स्टैंड्स फॉर इंटरनेट प्रोटोकॉल, वेरी गुड। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ IP एड्रेस? एनीवन? No one? Okay. Now listen. If we are sending some information or some data offline, means अगर आपको एक प्लेस से या दूसरे प्लेस पर या फिर कुरियर वाले आपको डेटा या फिर आपका कुछ पार्सल वगैरह सेंड करते हैं, राइट? उसके लिए हमें किस चीज़ की मैंडेटरी, किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है? डिलीवरी एड्रेस, कि आपको उस कुरियर को पार्सल को कहाँ डिलीवर करना है। तो जब भी आप कोई लेटर शेयर करते हो या फिर कुछ इन्फॉर्मेशन या फिर कुछ भी आप सेंड करते हो ऑफलाइन, उसके लिए आपको किसकी रिक्वायरमेंट होती है? डेस्टिनेशन एड्रेस। क्लियर? तो ऐसे ही जब हम इंटरनेट की बात करते हैं, अगर आपको इंटरनेट में कम्युनिकेट करना है, इंटरनेट के थ्रू कुछ डेटा इन्फॉर्मेशन कुछ भी सेंड करना है, तो इंटरनेट पर भी हमें किसकी रिक्वायरमेंट होगी? एड्रेस की, कि आपको इन्फॉर्मेशन किस डेस्टिनेशन पे किस लोकेशन पे ट्रांसफर करना है। तो उस अगर हम नेटवर्किंग एड्रेस की बात करें तो हमारे पास टू टाइप के नेटवर्किंग एड्रेस अवेलेबल है, राइट? फर्स्ट वन इज या नेटवर्क एड्रेस एंड सेकेंड इज योर फिजिकल एड्रेस। गर्ल्स यू कैन मेक नोट्स व्हाइल आई एम राइटिंग, यू कैन राइट इट इन योर नोटबुक एज अ नोट्स ऑफ दिस चैप्टर, ओके, सो दैट यू कैन गेट रिवीजन। सो फॉर नेटवर्किंग और फॉर इंटरनेट वी हैव टू टाइप ऑफ एड्रेस, वन इज योर नेटवर्क एड्रेस एंड अनदर इज योर फिजिकल एड्रेस। क्लियर? तो दो तरह के एड्रेस होते हैं, एक नेटवर्क का एड्रेस और एक फिजिकल एड्रेस। फिजिकल एड्रेस को हम क्या बोलते हैं? मैक एड्रेस एंड नेटवर्क एड्रेस इज योर IP एड्रेस। क्लियर? नाउ IP स्टैंड्स फॉर इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस एक्सेप्ट
except Ishika, anyone is having audio issue? So Ishika, please check connection from your side because rest everyone is having no issue related to voice. Ronak and Ishika. Okay, check your headphones or whatever you are using for audio. Just check again. Okay, so IP address, IP stands for Internet Protocol Address and MAC stands for Media Access Control. See, अब ये क्या है IP address क्या करता है, ये identify करता है कि आपको किस network के अंदर information को send करना है. अब network भी हमारे अगर आप rough use में थोड़ा ज़्यादा deep में तो हम नहीं जाएंगे. So you can just consider network, we have 5 types of classes, A, B, C, D, E. तो जब भी आप networking बनाते हैं, networking में data आपको send करना, तो network में भी कुछ configuration होते हैं, कुछ classes होती हैं. तो basically हमारे पास 5 type की classes होती है networking में. तो डिपेंड करता है कि आप क्लास ए का एड्रेस यूज कर रहे हो, बी का एड्रेस यूज कर रहे हो. तो वो जो हमारे क्लासेस का एड्रेस होते हैं उसको हम बोलते हैं आईपी एड्रेस. तो आईपी एड्रेस तो आपको क्या बताएगा कि आपको किस नेटवर्क के अंदर अपनी इंफॉर्मेशन को सेंड करना है, ए में करना है, बी में करना है, सी में करना है, डी में करना है या फिर ई में करना है. तो आईपी एड्रेस से आप क्या आइडेंटिफाई करोगे किस नेटवर्क के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन को सेंड करना है. सपोज आपने इन्फॉर्मेशन को सेंड किया क्लास ए के अंदर, क्लियर, क्लास ए के अंदर आपने इन्फॉर्मेशन सेंड की. यस बेटा, हु सेड मैम, एनी डाउट एनीवन? ओके, सो एक्सक्यूज मी मैम. यस बेटा. मैम आफ्टर एक्सप्लेनिंग दिस प्लीज कैन यू एक्सप्लेन अगेन द एड्रेस एंड द एड्रेस टाइप्स. आई विल एक्सप्लेन दिस राइट नाउ. ओके ओके, सो आई वॉज टेलिंग यू लाइक इफ यू वॉन्ट टू सेंड एनी इन्फॉर्मेशन इन नेटवर्किंग, आपको इंटरनेट में कोई भी इन्फॉर्मेशन या डेटा सेंड करना है, तो इन्फॉर्मेशन को सेंड करने के लिए वी हैव टू यूज टू टाइप ऑफ एड्रेसेस. फर्स्ट वन इज योर नेटवर्क एड्रेस एंड सेकेंड वन इज योर फिजिकल एड्रेस. ओके, इफ यू विल गो विद द नेटवर्क एड्रेस, नेटवर्क एड्रेस मीन्स आई पी एड्रेस एंड फिजिकल एड्रेस मीन्स मैक एड्रेस. क्लियर? नाउ सी, नेटवर्किंग आईपी एड्रेस हमारा क्या है, कुछ क्लासेस पे बेस्ड होता है. मीन्स आईपी एड्रेस को आप कुछ डिवाइड करते हो उसकी रेंज को. इन शॉर्ट अगर हम कहें तो हमारे पास 0 to 255 मैक्सिमम रेंज होती है क्लासेस की, ठीक है. तो उन क्लासेस के एड्रेस को हम डिवाइड करते हैं कि आपने 0 to 126 लिया तो आपकी क्लास ए होगी, 127 to 199 लिया तो क्लास बी होगी. तो इस तरह से हम मतलब एड्रेसेस को क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं ताकि आप नेटवर्क को आइडेंटिफाई कर सको. क्लियर? ये बेसिक है, थोड़ा आगे आपके फर्दर क्लासेस में आएगा, अभी आपके कोर्स में नहीं है. तो आप बस इतना समझो कि आईपी एड्रेस की कुछ क्लासेस होती हैं, मेन हमारे पास 5 क्लासेस होती हैं. तो आईपी एड्रेस क्या करता है, आइडेंटिफाई करता है कि आप किस नेटवर्क क्लास के थ्रू डेटा को सेंड कर रहे हैं, ठीक है. हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया कि सपोज हम अपनी इन्फॉर्मेशन, योर वॉइस इज नॉट कमिंग रौनक, प्लीज चेक ऑडियो कनेक्शन फ्रॉम योर साइड. Are you using headphone or Bluetooth? Yes. So please check your connection because rest everyone is not, anyone is not having voice issue. So maybe this issue from your side only. Okay? Or you okay, ma'am. Rejoin this class. Maybe it resolved. What is MAC address? I will explain better. Okay? So suppose आप networking address means IP address को use करो, you have chosen class A for sending your information. Clear? अब class A के अंदर आपके पास क्या होंगे, multiple क्या होंगे, systems होंगे, क्योंकि सारी information हम कहाँ से कहाँ तक send कर रहे हैं, from one computer to another, कहीं ना कहीं computers का ही use करते हैं ना हम, ठीक है. अब एक computer आपका suppose इंडिया में है, इंडिया में आपका जयपुर में, एक computer आपका इंडिया के राजस्थान के सीकर में है, ठीक है. तो दो जगह आपका, एक राजस्थान के सीकर में और एक जयपुर में है. तो सीकर वाले सिस्टम से आपने इन्फॉर्मेशन सेंड करनी है, तो इसके बीच में क्या आएगा, नेटवर्क आएगा. तो नेटवर्क आपने जो चूज किया, क्या चूज किया, क्लास ए, ठीक है. फिर इन्फॉर्मेशन हमारे यहाँ पर आई, इसमें भी हमने नेटवर्क ए का यूज किया. अब इस नेटवर्क के अंदर जो हमें इन्फॉर्मेशन सेंड करनी है, मल्टीपल कंप्यूटर्स अटैच होंगे एक ही नेटवर्क पे, तो आप उस नेटवर्क के अंदर किस कंप्यूटर के डेस्टिनेशन पे आपको इन्फॉर्मेशन सेंड करनी है वो आप किससे आइडेंटिफाई करोगे, मैक एड्रेस. समझ आया? नेटवर्क एड्रेस हमारा क्या रहेगा, आईपी एड्रेस. उस आईपी एड्रेस के आगे हमारे पास मल्टीपल कंप्यूटर सिस्टम कनेक्टेड है,
ठीक है, जैसे आप लैब में जाते हो, एक ही लैन कनेक्शन है उसके, आपके पास 50 कंप्यूटर्स कनेक्टेड है, तो आपको उस 50 में से किस कंप्यूटर पे इंफॉर्मेशन सेंड करनी है। तो जो मैक एड्रेस होता है वो होता है हमारा फिजिकल एड्रेस, और या फिर बोल सकते हैं कंप्यूटर का खुद का एड्रेस, ठीक है, कि आपको किस डिवाइस पे, इसलिए हमने बोला मीडिया एक्सेस कंट्रोल, कि किस मीडिया को, मीडिया यहाँ पे क्या है कंप्यूटर, किस कंप्यूटर को आपको एक्सेस करना है और वो इंफॉर्मेशन सेंड करनी है। क्लियर? तो नेटवर्क कैसे चूज करना है, यूजिंग आईपी एड्रेस, उस नेटवर्क के अंदर किस सिस्टम पे आपको इंफॉर्मेशन सेंड करनी है, दैट यू कैन आइडेंटिफाई विद द हेल्प ऑफ मैक एड्रेस। इज इट क्लियर? ये आपके कोर्स में नहीं, जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बताया कि इन केस अगर आपको ये पॉइंट याद नहीं हो, सो यू कैन लर्न दिस वन। सो इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन टेल मी। मैम यस बेटा, एक्सप्लेन थर्ड पॉइंट। ओके आई विल एक्सप्लेन। सो साहिल कुमार मेन इज Yes, ma'am. साहिल कुमार, शेल कुमार मीना, बच्चे योर नेम, मैम मैं माय नेम इज टेकिंग, योर नेम इज टेकिंग, जस्ट राइट योर नेम इन चैट बॉक्स बेटा, आई एम नॉट एबल टू अंडरस्टैंड। ओके, राइट योर फादर नेम एंड योर नेम आल्सो एंड जॉइन दिस क्लास विद योर रियल नेम बेटा। ओके मैम, इशिका बच्चे प्लीज चेक योर फोन एंड ऑडियो सेटिंग बिकॉज रेस्ट एवरीवन इज नॉट फेसिंग दिस काइंड ऑफ इशू। ओके शेल कुमार मीना, बस जस्ट राइट योर नेम बेटा, आई एम वेटिंग फॉर योर अटेंडेंस। यस मैम, व्हाई आर टेकिंग सो मच टाइम इन राइटिंग योर नेम? सिमरन, ओके सिमरन फ्रॉम 8th पिटूनिया, राइट? नो मैम, 8th पेरिविंकल, सॉरी 8th पेरिविंकल। ओके सिमरन, ओके सो हु वाज आस्किंग मी टू एक्सप्लेन दिस टॉपिक, सॉरी अवेलेबिलिटी ऑफ बिग डेटा, दिस पॉइंट यू वांट मी टू री एक्सप्लेन? यस मैम। ओके सो लक्ष्मी, लक्ष्मी जॉइन दिस क्लास शार्प एट 8:20, व्हाई आर जॉइनिंग एट 8:45? Join your class on time, everyone. Okay, so availability of big data. So I have explained you this cloud computing if you have heard. Cloud computing means you are storing huge amount of data at one location, or ऐसे location जिस location को आप anywhere कहीं भी कभी भी access कर सकते हो, right? It means ये क्या है, एक big data. Big data क्या होता है कि जो आप huge amount में data को store करते हो उसको हम क्या बोलते हैं, बिग डेटा। और वो ऐसा ऑर्गेनाइज डेटा होता है कि आप उस डेटा को कभी भी एक्सेस कर सकते हो। पॉइंट क्या है, अवेलेबिलिटी ऑफ बिग डेटा। सेकंड पॉइंट में हमने पढ़ा था कि हमने डेटा को क्लाउड कंप्यूटिंग में स्टोर करना है, इसका क्या बेनिफिट है कि आपने उस डेटा को उस लोकेशन पे सेव किया, आप कहीं भी जाओ आप डेटा को, इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हो। अवेलेबिलिटी मीन्स आपके पास वो एक्सेस होना चाहिए, ऐसा नहीं कि वो डे में कभी एक्सेस कर पा रहे हो फिर हाफ एन आवर के बाद वो डेटा आपको रिट्रीव नहीं हो रहा। तो जो भी आप डेटा क्लाउड कंप्यूटिंग में, बिग डेटा में स्टोर करते हो, हमें क्या मेक श्योर करना पड़ता है कि वो डेटा आपको 24/7 अवेलेबल हो, मीन्स आप उस डेटा को हमेशा यूज कर सको, एक्सेस कर सको। इसीलिए यहाँ पे यूज किया अवेलेबिलिटी, मीन्स वो डेटा एक्सेस करने के लिए हमेशा रेडी हो, प्रिपेयर हो। क्लियर अवेलेबिलिटी ऑफ बिग डेटा? वेरी गुड मॉर्निंग लक्ष्मी। ओके सो नेक्स्ट, इंफॉर्मेशन। बिग डेटा आर एक्सट्रीमली लार्ज डेटा सेट्स दैट मे एनालाइज कंप्यूटेशनली टू रिवील पैटर्न्स, ट्रेंड्स एंड एसोसिएशन, स्पेशली रिलेशन टू ह्यूमन बिहेवियर एंड इंटरेक्शन। तो बिग डेटा क्या है, लार्ज अमाउंट में डेटा हमारा स्टोर होता है, लेकिन इसको हम क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं
किस बेसिस पे जो भी आपको इन्फॉर्मेशन रिट्रीव करनी, क्योंकि उसमें डेटा क्या है डे बाय डे या फिर आप बोल दो एवरी नैनो सेकेंड में डेटा उसमें स्टोर हो रहा है, तो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन तो हमें नहीं चाहिए होती। तो जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है अकॉर्डिंगली आप उस पर कुछ कमांड्स देते हो, फिर उसमें कुछ कॉम्प्यूटेशंस होती हैं और अकॉर्डिंग टू दैट आपने जो क्वेरी की है सिर्फ वही डेटा आपके पास फेच हो गया है। सपोज आप बोर्ड एग्जाम देते हो, तो बोर्ड एग्जाम में कितने 1 लाख या 2 लाख स्टूडेंट्स एक साथ एग्जाम देते हैं, तो रिजल्ट सिर्फ आपको आपका ही दिखाएगा क्योंकि आप उसमें क्या डालते हो अपना रोल नंबर। तो जैसे ही आप अपना रोल नंबर डालोगे तो उस पूरे रिकॉर्ड में से सिर्फ जो रोल नंबर मैच होगा आपके पास वही क्वेरी फेच होके आएगी और आपको अपना रोल नंबर का आपके अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट डिस्प्ले होगा। तो वो भी एक तरह से किसका एग्जाम्पल है बिग डेटा का। तो बिग डेटा हमारे का यूज अमाउंट में स्टोरेज होती है, बट हमें आउटपुट जो मिलती है जो भी हम कमांड देंगे जो भी हम इंस्ट्रक्शन देंगे वो कंप्यूट होंगी और उसके अकॉर्डिंग आपके पास रिजल्ट आएगा। इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? एनी डाउट एवरीवन? ओके, सो नेक्स्ट वी हैव बिल्डिंग आईओटी। मीन्स अगर आपको आईओटी डिजाइन करना है तो आईओटी में मेन हमारा क्या है इंटरनेटवर्क नेटवर्क, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे नेटवर्किंग के बेसिस पे देखेंगे कि आप आईओटी को किस वे में डिजाइन कर सकते हो। सो फर्स्ट पॉइंट इज देयर आर टू वेज टू बिल्डिंग आईओटी, फॉर्म अ सेपरेट इंटरनेटवर्क इंक्लूडिंग ओनली फिजिकल ऑब्जेक्ट। सेकेंड, मेक द इंटरनेट ओवर मोर एक्सपेंसिव बट दिस रिक्वायर हार्ड कोर टेक्नोलॉजी सच एज रिग्रस क्लाउड कंप्यूटिंग एंड रैपिड बिग डेटा स्टोरेज दैट इज एक्सपेंसिव। अब ये क्या कहना चाह रहे हैं कि जब भी आप आईओटी डिजाइन करते हो, ठीक है, आईओटी में मेन हमारे पास क्या है नेटवर्क, तो टू टाइप से आप बिल्ड कर सकते हो नेटवर्क को। या तो आप हर एक फिजिकल डिवाइस के लिए क्या करोगे सेपरेट नेटवर्क यूज करोगे, या फिर सभी डिवाइसेस को आप एक कॉमन नेटवर्क से कनेक्ट करोगे, ठीक है। ओके, आई कैन सी टू इशिका इन द क्लास, टेल योर फादर्स नेम बेटा। आराध्या इज सेइंग स्क्रीन इज नॉट क्लियर। ओके, आई विल चेक बेटा, वन सेकेंड। आई कैन सी टू इशिका इन द क्लास, बच्चे प्लीज टेल योर फादर नेम्स फॉर अटेंडेंस। इशिका सिंह, इशिका सिंह, टू टाइम्स आई कैन सी हियर। बोथ आर सेम और डिफरेंट, प्लीज कंफर्म। सो नाउ आई कैन सी ओनली वन इशिका। ओके, तो जब भी हम आईओटी बिल्डिंग की बात करते हैं मीन्स आप नेटवर्क को किस वे में डिजाइन करते हो, सो फर्स्ट है या तो आप हर एक डिवाइस के लिए सेपरेट नेटवर्क लो या फिर जितने भी आपने डिवाइसेस यूज किए उनको आप कॉमन नेटवर्क से कनेक्ट करो। अगर हम सेपरेट नेटवर्क की बात करते हैं मीन्स सपोज आपके पास आईओटी में आपके पास 100 फिजिकल ऑब्जेक्ट है, तो हर एक फिजिकल ऑब्जेक्ट को, फिजिकल ऑब्जेक्ट मीन्स कोई भी जैसे बैटरी हो गई, सेंसर्स हो गए, इन सभी डिवाइसेस के लिए आप क्या कर रहे हो अलग अलग नेटवर्क चूज कर रहे हो, ठीक है। तो ये आपका क्या होगा चीप होगा, ये वाला जो बिल्डिंग आईओटी है, मतलब इस वे में आप जाओगे तो जो भी आप आईओटी डिजाइन करोगे वो आपका एक्सपेंसिव नहीं होगा, ठीक है। अगर एक्सपेंसिव नहीं होगा तो ऑब्वियस है उसकी जो आउटपुट होगी वो क्या होगी इनएफिशियंट होगी, मीन्स जो उसकी आउटपुट होगी एक्यूरेट नहीं होगी या फिर उतनी एफिशियंट नहीं होगी जितनी आपके कॉमन नेटवर्क में होगी। कॉमन नेटवर्क में क्या है सपोज आपके पास 100 या 50 जितने भी फिजिकल कंपोनेंट है, अब वो सारे कंपोनेंट क्या है दूर दूर प्लेस है, अब आपने क्या किया उनको सेम नेटवर्क से कनेक्ट किया। अगर डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे जो ऑब्जेक्ट है आप उनको सेम नेटवर्क से कनेक्ट करोगे सो फर्स्ट चीज क्या आ जाएगी वो जो आपका नेटवर्क है वो क्या होगा एक्सपेंसिव होगा, ऑब्वियस है क्योंकि आपको सेम नेटवर्क प्रोवाइड करना पड़ रहा है जो डिस्टेंस पे आपके ऑब्जेक्ट्स है, क्लियर है। अब नेटवर्क आपने सेम प्रोवाइड किया तो इससे हमारी आउटपुट क्या आएगी एफिशियंट आएगी, ठीक है। तो अगर आप सेपरेट नेटवर्क यूज करोगे वो आपका चीप तो होगा और आपकी आउटपुट क्या होगी इनएफिशिएंट होगी, लेकिन कॉमन नेटवर्क के केस में क्या होगा एक्सपेंसिव जाएगा क्योंकि कोई ऑब्जेक्ट है आपका एक रूम में है कोई आपका दूसरी बिल्डिंग में है उन सबको आप कॉमन नेटवर्क से कनेक्ट करोगे तो ऑब्वियसली कॉस्ट आपकी हाई जाएगी, बट इस केस में आपकी आउटपुट क्या होगी जो आपके पास डेटा इन्फॉर्मेशन रिट्रीव होगी वो एफिशिएंट होगा। अब रीजन क्या है सपोज आपने अलग अलग नेटवर्क यूज किए किसी नेटवर्क की स्पीड अच्छी होती है किसी की नहीं होती, तो आपको क्या है जब टाइम पे इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए मे भी हो सकता है वो 1 मिनट या 1 सेकंड मिसमैच हो जाए,
उसको कुछ मतलब नहीं है, ठीक है। अगर कॉमन नेटवर्क आप यूज़ करोगे और सेम इंफॉर्मेशन आपको सेम पॉइंट पे मिलेगी तो वही आपके लिए एफिशिएंट होगी। क्लियर? ओके, सो इशिका इज अगेन अगेन सेइंग आई एम वेरी यूजफुल कमिंग। इशिका बच्चे, दिस इज नॉट एन इशू फ्रॉम माय साइड, यू हैव टू चेक फ्रॉम योर साइड ओनली। मैम ओके, सो आराध्या इज आस्किंग मी टू एक्सप्लेन सेपरेट नेटवर्क। ओके, आई विल री एक्सप्लेन। एनीथिंग एल्स बेटा? यस नव्या। मैम व्हाट इज इनएफिशिएंट? इनएफिशिएंट मीन्स जो आपको चाहिए वो नहीं मिल रहा आपको। एफिशिएंट मीन्स जितना आपको चाहिए उतना आपको मिल रहा है। इनएफिशिएंट मीन्स जो आपको चाहिए उतना नहीं मिल रहा, कुछ कम या कुछ ज़्यादा मिल रहा है। क्लियर? सो सेपरेट नेटवर्क का क्या मतलब है कि आपने आईओटी डिज़ाइन किया, आपके आईओटी में सपोज 50 या 100, आप अज्यूम कर लो 50 ऑब्जेक्ट्स है, ठीक है। अब उन 50 ऑब्जेक्ट्स के लिए आप क्या कर रहे हो, हर एक के लिए अलग अलग टाइप का नेटवर्क यूज कर रहे हो, जिसको हम बोलते हैं सेपरेट नेटवर्क, ठीक है। अब बोल रहे हैं कि ये चीप होगा क्योंकि आपको हेडेक नहीं लेना कोई सिस्टम जहाँ पे बस आपको वही नेटवर्क प्रोवाइड करना है। आपको सभी नेटवर्क को एक साथ कनेक्ट नहीं करना, सभी ऑब्जेक्ट्स को एक साथ कनेक्ट नहीं करना, तो इसका हेडेक कम होगा। तो ऑब्वियस है वो सिस्टम आपका क्या होगा, वो प्रोजेक्ट आपका क्या होगा, चीप होगा। लेकिन इस केस में जो इन्फॉर्मेशन हमारी होगी, जो आउटपुट हमारी होगी, इनएफिशिएंट होगी। इनएफिशिएंट मीन्स जो आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन चाहिए, सपोज आपके ऑब्जेक्ट नंबर 1 है जिसको आपने नेटवर्क से कनेक्ट किया, ऑब्जेक्ट नंबर 2 है उसको डिफरेंट नेटवर्क से कनेक्ट किया। अब हो सकता है कि इस नेटवर्क की स्पीड तो अच्छी हो, इसकी स्पीड अच्छी नहीं हो, ठीक है। अगर स्पीड मिसमैच होगी तो जो लास्ट में आपके पास आउटपुट आनी चाहिए वो एक्यूरेट नहीं होगी। इस केस में क्या है, कॉमन नेटवर्क है, सबकी स्पीड अच्छी जा रही है और आउटपुट भी हमारे पास क्या आ गई, एक्यूरेट आएगी। क्लियर एवरीवन दिस पॉइंट? ओके, नाउ टेल मी एनी डाउट एनीवन इन दिस क्लास, ओनली दिस मच वी विल डिस्कस टुडे। सो नाउ यू हैव, इफ यू हैव एनी काइंड्स ऑफ डाउट यू कैन आस्क बेटा। सो लास्ट 10 मिनट वी विल कीप फॉर डाउट काउंटर। नाउ टेल मी इफ यू हैव एनी काइंड्स ऑफ डाउट। फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट वेयर बेटा, बिल्डिंग आईओटी? यस मैम। ओके, सो बिल्डिंग आईओटी फॉर्म अ सेपरेट इंटरनेटवर्क इंक्लूडिंग ओनली फिजिकल डिवाइस। ये हमारे पास क्या कह रहे हैं कि हम जितने भी कंपोनेंट यूज करेंगे उन सबके लिए आप सेपरेट नेटवर्क यूज करोगे। ऐसा नहीं कि आपने अलग अलग रूम में या अलग अलग बिल्डिंग्स में जो ऑब्जेक्ट्स रखे हैं उनको आप एक नेटवर्क से कनेक्ट करो। आपकी हेडेक क्या है कि हर ऑब्जेक्ट इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहिए, इंटरनेट आपका अलग अलग हो सकता है। ओके मैम। सी सरिता एंड रक्षिता, सरिता एंड रक्षिता बच्चे, व्हाई आर जॉइनिंग राइट नाउ, ओनली 5 मिनट्स वी हैव फॉर दिस क्लास। This is not the time to join class. Yes, Navya, ask beta. Meaning of broader and more complex. Where? Here? In, yes, ma'am. Broader means bada, but where is that line? Okay. In future, IoT will become broader and more complex. Means, अभी तो हम IoT use कर रहे हैं और जो network है हमारा थोड़ा limited है, but future में क्या होगा, वो जो network है हमारा और बड़ा हो जाएगा। और कॉम्प्लेक्सनेस थोड़ा उसको समझना और उसको मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा इन टर्म्स ऑफ स्कोप। मतलब स्कोप मतलब उसका आने वाला यूज कितना हो रहा है। इट विल चेंज दैट वर्ड इनटू टर्म्स ऑफ एनीथिंग, एनी प्लेस, एनीथिंग इन कनेक्टिविटी। तो ये क्या करेगा कि आप उस आईओटी को कभी भी कहीं भी और किसी भी चीज पे यूज कर रहे हो, ठीक है। तो इन फ्यूचर दिस विल बिकम AAA, AAA स्टैंड्स फॉर anything, any place and any time in connectivity. Intermind is connected with each other. Neonika,